हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। एक और नए वीडियो पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और जो मेरे जितने भी सारे फ्रेंड्स हैं, सब्सक्राइबर नॉन सब्सक्राइबर, सबको मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत। आज भी बच्चों को लेकर आई हूँ और आज है स्नीजिंग वीडियो, मतलब रिक्वेस्टेड वीडियो है। और रिक्वेस्टेड मतलब स्नीजिंग वीडियो का तो बहुत सारे रिक्वेस्ट है, लेकिन कुछ दिनों से मतलब बच्चों को लेके एक वीडियो बनाने की रिक्वेस्ट मिल रही थी, तो इसलिए बच्चों को ले आई हूँ। क्योंकि बड़े बेटे के साथ तो पहले भी बना चुकी हूँ, छोटे के साथ पहली बार बना रही हूँ। इनका भी मतलब रिक्वेस्ट था कि दोनों बच्चों के साथ वीडियो बनाने की, तो इसलिए ले आए हैं इन दोनों को। तो आज का स्नीजिंग शुरू करने से पहले ही स्नीजिंग शुरू हो गया इसका। लो, स्टिक ले लिए हैं, तो आज इसी से स्नीजिंग करते हैं। है। तो शुरू करते हैं। और मेरे चैनल पे जो नए हैं, अभी भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे साथ रहिए, मेरे फैमिली मेम्बर बन जाइए। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया जो मतलब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ है, सभी को बहुत बहुत शुक्रिया। तो वीडियो शुरू करते हैं। देखते हैं सबसे पहला स्नीज किसका आता है। सबसे ज्यादा तो मेरा स्नीजिंग। आज इन दोनों के चक्कर में मेरा तो स्नीजिंग आ ही नहीं रहा। और ये तो लाइनें लगा दिए है स्नीजिंग की। मेरा तो हो ही नहीं रहा। पाउडर था बाबा, तो इससे तो मेरा हो ही नहीं रहा है। बस एक दो ही दे पाई हूँ, इसलिए मैंने ले लिया है मेरा स्नीजिंग जो चिनकनी पाउडर है, इसको ले लिए हैं। अब इससे करती हूँ। ये तो थोड़ा सा लेने से ही हो जाता है। ना
तो थोड़ा सा पाउडर ले लिए हैं, थोड़ा थोड़ा करके दे दिए हैं सबको। पहले मैं करती हूँ, रुको। ठीक है सर। ठीक है, रुको, पहले मैं कर लेती हूँ। मम्मी को खाने के लिए। हाँ हाँ, मम्मी को एकदम खींचो, ऐसे मारो। रुको, अंदर तक जाने तो देते हैं पहले। बहुत खींचो। अब मेरा। मेरा। और थोड़ा लो, और थोड़ा लो, और थोड़ा। मुझे इसको लेके ऐसे खींचो। इधर आओ, इधर आओ। आज का विनर अयान है। बहुत ज्यादा, मतलब ये दोनों ही विनर है, मतलब मुझसे ज्यादा ये दोनों दिए हैं। मेरा तो आज उतना हो ही नहीं रहा। चलो हो गया है, इसका तो सर्दी लग गया है। ठीक हो जाएगा थोड़ी देर में, ऐसा नहीं है। इससे स्नीजिंग देने से ना, मतलब सच में मतलब अच्छा लगता है, दिमाग एकदम हल्का हो जाते हैं। अच्छा लगता है इससे।
थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा। तो हो गया। और वॉश बेसिन तो मैं मतलब बहुत बार मना कर चुकी हूँ कि वॉश बेसिन नहीं कर पाएंगे, फिर भी बहुत से भाई का रिक्वेस्ट था कि दीदी कम से कम एक बार वॉश बेसिन करने के लिए, तो थोड़ा सा इसलिए लिए है। और वैसे भी देखो मेरा तो मतलब क्या हो रहा है, मत करो ऐसा। कुछ हैवी नहीं है। आप भी कर दो। तो चलो हो गया। प्लीज़ वॉश बेसिन के बारे में मतलब दोबारा मतलब ना मिले तो ही अच्छा है, क्योंकि वॉश बेसिन मैं नहीं कर पाऊँगी। मुझे बहुत नहीं कर पाऊँगी मैं ऐसा, ठीक है। तो आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताना। और मेरा तो आज ज़्यादा कुछ था नहीं, आज तो बच्चों ने ही किए हैं। तो बच्चे टाटा कर दो, बाय बाय कर दो। बाय बाय। और जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं उनको क्या होगा, सब्सक्राइब कर देना। हाँ, बोलो सब्सक्राइब कर देना। अच्छे से बोलो, सब्सक्राइब कर देना। जो मेरे मम्मी के चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं ऐसे बोलो। जो मेरे मम्मी सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और कमेंट कर देना। हाँ। और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, क्योंकि शेयर करने की बात तो मैं मतलब बोलना भूल ही जाती हूँ, मैं सब्सक्राइब करने की बात भी बोलना भूल जाती हूँ। तो कृपया आप वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय। मिलता है किसी और वीडियो पे बच्चों के साथ ही, सबके साथ। बाय बाय। बाय बाय।